गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आज आपने स्वाध्याय 5. सॉरी स्वाध्याय 5.7 नहीं, पकीना स्वाध्याय 15 नो प्रश्न आपने जो इसको गई काले आपने ये जो आगे 17 नो प्रश्न पर जो ही किया है, पर 15 नो प्रश्न यार तुम लगे चीज के तुमने बनना पड़े तो मैं तुम सोच रहा हूँ कोई c greater than 0 माते आपने आपने जो x minus a whole square plus y minus b whole square is equal to c square तो साबित करवानी चाहिए कि 1 plus b by 2 x whole square आधा ना 3 by 2 घात भाग्य d square y by dx square ए a और b थी निरपेक्ष अचर छे, એટલે કે a અને b સિવાય ના કોઈ અચર છે એવું કહેવા માંગે છે. તો આપણે સાબિત કરીશું અહીંયા જો મિત્રો આપણે ખબર કેવી રીતે તો d² y / dx² શોધવા પડશે અને dy / dx શોધવા પડશે. આ બંનેની કિંમત શોધીને પછી આમાં મૂકી દેશું આપણે, એટલે આગળ આપણે સાદું આપશું તો આ આવશે. એટલે સૌપ્રથમ આપણે પ્રથમ વિકલન શોધીએ. આપણી પાસે છે x - a હોલ સ્ક્વેર प्लस y माइनस की होल स्क्वायर इज इक्वल टू c स्क्वायर. प्रथम विकलन करिए x प्रत्यय विकलन करता सो मरसे यहां धातु पहला थी गया है 2x - a d / dx x - a x को दे गए 1 a को दे गए 0 એટલે અહીંયા મળશે 1 પ્લસ અહીંયા મળશે 2 y માઇનસ b d by dx y minus b y નું થશે dy by dx b નું થઈ જાય 0 c અચળ છે નું થઈ જાય 0. ખ્યાલ આવે છે મિત્રો? અહીંયા મળે આપણે માટે 2x minus a plus 2y minus b dy by dx. હવે અહીંયાથી આપણે dy by dx શોધી કાઢીએ તો આવું મળશે. माटे आज ऐसे ले आते 2y minus b dy by dx ने ये जो रखी सो अपने अने आप रखने जैसे तो minus 2x minus a 2 to cancel इतना ही चीज आपने dy by dx को भी करें तो dy by dx is equal to minus x minus a बार क्या y minus b अने नीचे लिखे तो आप हमारे dy by dx अबे हम फरी विकलन करिए फरी x प्रत्ये विकलन करता d स्क्वायर y बाय dx स्क्वायर माइनस जे से ने बाहर आवा दे माइनस दे भागाकार नो नियम लागशे मित्रो छेद जे से आधार वर्ग छेद अचर d बाय dx x माइनस a x को दीजिए 1 माइनस x माइनस ये अचर y माइनस b नु थी जैसे dy by dx ख्याल आ रहा है मित्रों? b नु थी जाए 0 माटे d स्क्वायर y by dx स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस y माइनस b माइनस x माइनस a અહીંયા આપણે અહીંયા કિંમત મૂકી દીએ dy by dx x y minus b જેવું છે તેવું રવા દઈશું માઇનસ x minus a જેવું છે તેવું રવા દઈશું dy by dx બરાબર આપણી પાસે છે પરિણામ નંબર 1 પરથી આ મૂકી દીએ એટલે માઇનસ માઇનસ x minus a ભાગ્યા x minus b माइनस एक्स माइनस ए भाग्य एक्स माइनस बी एट एम दीदो भाग्य वाई माइनस बी होल स्क्वायर आगे लेंगे माइनस वाई एक्स सॉरी वाई माइनस बी छे यहां वाई माइनस बी लसा लेंगे ऊपर तो वाई माइनस बी लसा आगे गुणा से तो वाई माइनस बी होल स्क्वायर माइनस माइनस प्लस x माइनस ए होल स्क्वायर भाग्य नीचे जे छे y माइनस बी होल स्क्वायर चला जो तो y माइनस बी नीचे आप ले सो आपने એટલે આવું મળે માઇનસ y માઇનસ બી હોલ સ્ક્વેર પ્લસ x માઇનસ
y minus the whole cube. आ तो हमने मतलब x square y by dx square को ऐसे कौन भैया जो x minus the whole square plus y minus the x minus the whole square plus y minus the whole square is equal to c square. तो ये हम लिखे x square y by dx square is equal to minus आम और आपने c square भाग दिया y minus the whole cube आम बचे c square y by dx. आपने सब सोचवाने चाहे आ साबित करवाने चाहे तो ले ले हवे 1 plus dy by dx whole square whole raised to 3 by 2 by d square y by dx square is equal to 1 plus dy by dx which is dy by dx अनुवर्ग minus plus d जैसे x minus a x minus the whole square भाग गया y minus the whole square के जैसे भाग गया d square y by dx square हम भी देंगे minus c square y minus the whole cube आज ये भी हमारे d square y by dx square यह ऊपर जो घात छे आपका तो प्रमाण छे में भी घात छे अबे y माइनस की होल्स पे लसा ले लिया अंदर ले y माइनस की होल्स पे लसा y माइनस के यहाँ गुना से तो y माइनस की होल्स पे बत्ता x माइनस के होल्स पे आता नो 3 by 2 घात अने नीचे से माइनस c स्क्वायर भाग y माइनस की હવે આ જે છેદનો છેદ જે છે એ ગુણાકાર કરીને ફેરી નાખી આપણે તો આપણે મળે આવું આ બીજું y માઇનસ y સ્ક્વેર પ્લસ x માઇનસ y સ્ક્વેર શું છે મિત્રો c છે એટલે c સ્ક્વેર મળશે આ એટલે કૌંસમાં c સ્ક્વેર ભાગ્યા y માઇનસ y હોલ સ્ક્વેર આખા નો 3 ના છેદમાં 2 આગળ ગુણ્યા માઇનસ y માઇનસ y હોલ ક્યુબ ભાગ્યા छेद छे उल्टा के गुणाकार से के भागाकार में अइया कोना छे में घात यहां भी नहीं है तो सु मर से c स्क्वायर ये भी निकल जाए એટલે c क्यूब अइया तो ये भी निकल जाए तो y माइनस b होल क्यूब गुणिया माइनस y माइनस b होल क्यूब भाग्या c स्क्वायर y माइनस b y माइनस b होल क्यूब होल क्यूब कैंसिल c स्क्वायर एक सी कैंसिल है तो माइनस सी मर्से निकल गई जवाब मर्से आपने माइनस सी तो जो है मित्रों जो कोई सी माने साबित करवाने से कि ए और बी थी निरपेक्ष संरचना है तो यहां ये लिमिट भी हो छे एना सिवाय तो मीटर जे छे अचर सी मर्यो छे એટલે આ રીતે આપણે એને સાબિત કરી આપી શકીએ ધન્યવાદ હવે આગળ જોઈશું